उसकी दयालुता उतनी ही बड़ी थी। एक शाम एक बूढ़ा उल्लू बाबा रानो के घोंसले के पास उतरे। वो बहुत थके हुए थे। रानो ने उसे मीठे फल खिलाए और रात भर आराम करने दिया। सुबह होते ही वो पक्षी उड़ने को तैयार था। रानो, तुम्हारी निस्वार्थ सेवा ने मेरा दिल जीत लिया। मैं एक मुसाफिर हूँ। मेरे पास धन तो नहीं, पर यह पुरानी लकड़ी की छड़ी है। इसे संभाल कर रखना। अरे दादा, इसकी क्या जरूरत थी? ये कोई साधारण लकड़ी नहीं है रानो। ये एक जादुई बांसुरी है। इसमें पूरे ब्रह्मांड का संगीत कैद है। ऐसा कहकर उल्लू वहाँ से चला जाता है। रानो चिड़िया के पास रह गई थी खोखली बांसुरी। खोखली बांसुरी को रानो चिड़िया ने मुख्य द्वार पर लगा दिया। उस पर पत्ते सब कुछ लगाकर डेकोरेट कर दिया। तभी एक शाम बहुत जोरों से ठंडी हवाएं चल रही थी। रानो चिड़िया सुबह होते ही वो उस बांसुरी के घर में से उसको कुछ आवाजें आने लगी। ओह, ये आवाज कहाँ से आ रही है? जैसे कोई सितार बज रहा हो। रानो, रानो, देखो तुम्हारा घर गा रहा है। सुनो कितनी मीठी धुन है। ये क्या फुसफुसाहट लगा रखी है इस रानो ने? सारा दिन पी पी घूम घूम बजता रहता है। जंगल है या कोई संगीत स्कूल? मुझे तो इस रानो की हवेली फूटी आंख नहीं सुहाती। अरे कालू भाई, इसमें बुराई क्या है? जब से रानो का घर संगीत बजाता है, शिकारी भी यहाँ आने से डरते हैं। उन्हें लगता है यहाँ कोई फरिश्ता रहता है। फरिश्ता? रुको, कल मैं इस जादुई बांसुरी पर अपनी आवाज का जादू बिखेरूंगा। फिर देखना, सब मेरे आगे नाचेंगे। अगली सुबह रानो चिड़िया जब दाना चुगने गई, तभी कालू कौवा चुपके से उसके घर पे पहुंचा और वो यह कहता है कि अब मैं इसमें इतनी जोर से चिल्लाऊंगा कि पूरा जंगल अपने कान बंद कर लेगा। मेरा गाना सुनकर ये संगीत घर मेरा हो जाएगा। काऊ काऊ काऊ। लेकिन ये क्या? जैसे ही उसकी कर्कश आवाज बांसुरी के अंदर गई, दूसरी तरफ से एक कोमल लोरी बाहर निकली। ये क्या? मैंने तो गाली दी थी। ये दुआ बनकर कैसे निकली? रुको, मैं और जोर लगाता हूँ। कालू ने पत्थर मारकर बांसुरी को हिलाया और फिर चिल्लाया, लेकिन जादुई बांसुरी से केवल फूलों की महक और झरनों जैसी आवाज निकली। तभी रानो वापस आ गई। उसने देखा कि कालू बांसुरी को चोंच मार रहा है। कालू भाई, ये क्या कर रहे हो? चोट लग जाएगी तुम्हें। रानो, तूने इस लकड़ी पर क्या जादू किया है? मैं इसमें अपना रॉक संगीत भरना चाहता हूँ, पर ये केवल मीठी आवाजें निकाल रही है। मुझे ये बांसुरी चाहिए। कालू भाई, संगीत जबरदस्ती नहीं निकाला जाता। ये तो दिल की गूंज है। मुसाफिर दादा ने कहा था कि ये बांसुरी वही सुनाएगी जो आपके मन में होगा। झूठ बोलती है। मेरे मन में तो गुस्सा है। फिर ये मीठा क्यों गा रही है? शायद इसलिए क्योंकि ये घर अब शांति का प्रतीक बन चुका है। आप इसमें नफरत डालेंगे तो ये उसे प्यार में बदलकर ही बाहर निकालेगी। यही इसकी जादूगरी है। कालू को अपनी हार बर्दाश्त नहीं हुई। उसने एक आखिरी कोशिश की। वो बांसुरी के सबसे बड़े छेद में घुस गया ताकि उसे अंदर से तोड़ सके। लेकिन जैसे ही वो अंदर पहुंचा, उसे अद्भुत शांति का अनुभव हुआ। अंदर की दीवारों से हल्की हल्की गुनगुनाहट आ रही थी। कालू, क्यों थकते हो? शांति में ही असली शक्ति है। कालू के ठंडे पड़ गए पंख कांपने लगे। उसे अपनी वर्षों की करवाहट बोझ लगने लगी। एक सुबह रानो चिड़िया अपने बांसुरी घर की सफाई कर रही थी। तभी कालू कौवा उसके पास आता है और रानो से ये कहता है कि रानो, क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ? बिना डांटे जवाब दोगी? अरे कालू भाई, आज आवाज में इतनी नरमी। पूछिए, क्या बात है? बात ये है कि कल रात जब हवा चली और तुम्हारी हवेली से संगीत निकला, तो मुझे लगा जैसे मेरे अंदर भी कुछ बज रहा है। पर जब मैं मुंह खोलता हूँ तो वही फटी हुई आवाज निकलती है। क्या मैं कभी सुरीला नहीं बन सकता? कालू भाई, सुर गले में नहीं, नीयत में होता है। अगर आप दूसरों को खुशी देना चाहते हैं तो आपकी आवाज खुद ब खुद मीठी लगने लगेगी। ऐसा कहकर
फिर रानू चिड़िया और काली कौवा खुशी खुशी उस जंगल में रहने लगी। इसलिए कहते हैं दोस्तों, अच्छे कर्म करोगे तो अच्छा फल मिलेगा। अच्छी बातें करिए, खुशी से अपना जीवन गुजारिए। आपका धन्यवाद।